एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल प्ले विथ गैजेट। ये है आईफोन 6s। इसका चार्जिंग फ्लेक्स में चेंज करूँगी, चार्जिंग पोर्ट में चेंज करूँगी। ये है इसका चार्जिंग पोर्ट। ये फ्लेक्स है, एक फ्लेक्स। इसमें चार्जिंग पोर्ट, हेडफोन जैक, सारे चीज़ कनेक्ट हुआ है। इसको मैं चेंज करूँगी इस वीडियो में एंड तक बने रहो। लाइक करो वीडियो एंड सब्सक्राइब द चैनल। नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड लाइक कर देना वीडियो को। चार्जिंग पोर्ट को रिमूव करने के लिए मैं ये जो दो स्क्रू है उसको पहले रिमूव करूँगी, क्योंकि इसका डिस्प्ले ओपन करना पड़ेगा। अभी दो स्क्रू को निकालना है, उसका बाद डिस्प्ले को ओपन करना है। उसका बाद में इसका जो चार्जिंग पोर्ट को कैसे रिप्लेस करते हैं इस वीडियो में दिखाऊंगी। वीडियो में एंड तक बने रहना। ये टूल की मदद से थोड़ा ऊपर उठाना है। डिस्प्ले को ऊपर उठने के बाद मैं ये टूल के मदद से चारों तरफ में जितने ग्लू और लॉक है सारे लॉक को ओपन करूँगी। ये अनलॉक हो गया डिस्प्ले बड़ी आराम से। इसका ऊपर साइड का जो राइट में है तीनों फ्लेक्स, ये डिस्प्ले का सारे फ्लेक्स को रिमूव करना है। ये हो गया रिमूव डिस्प्ले पूरी तरह। इसको रखेंगे साइड में। अभी ये जो है नया फ्लेक्स चार्जिंग पोर्ट, उसको कनेक्ट करेंगे यहाँ पर। पहले दो स्क्रू निकालना है। ये जो है ये स्क्रू ड्राइवर यूज़ करूँगी मैं। ये जो है कनेक्टर का फ्लेक्स कनेक्ट हुआ है यहाँ पर। ये जो छोटा सा स्टील का कवर है उसको पहले हटाना है। ये है छोटा सा स्टील, इसको हटा दिया मैंने। अभी इसका नीचे है चार्जिंग का पोर्ट का फ्लेक्स कनेक्ट हुआ है। अभी जितने भी स्क्रू है ये जो पोर्ट के चारों तरफ में जो यहाँ पर दो और बहुत स्क्रू है, छोटा छोटा स्क्रू, सारे स्क्रू को रिमूव करना है। पहले रिमूव करने के बाद इसका फ्लेक्स को कैसे चेंज करते हैं मैं इस वीडियो में दिखाऊंगी। ये लगभग हमारा सारे स्क्रू रिमूव हो गया है। ये सारे स्क्रू था, ये छोटा छोटा स्क्रू था, ये बहुत दिक्कत हो रहा है रिमूव करने में। ये जो फ्लेक्स को डिस्कनेक्ट करेंगे हम बोर्ड से, ये डिस्कनेक्ट हो गया है। अभी इसको कैसे हटाएंगे इसको मैं दिखाऊंगी इस वीडियो में। ये दो स्क्रू को मैं हटा लिया। अभी ये जो है हमारा एक, इसको हटाना है। ये निकल गया है, इसको रखेंगे साइड में। अभी काम है इसका स्पीकर को उठाना। ये है इसका लाउड स्पीकर। अभी एंटीना वायर को मैं रिमूव कर लिया। अभी स्पीकर को उठाना है, उठा के साइड में रखना है। और एक एंटीना वायर भी कनेक्ट हुआ है वो स्पीकर में, ध्यान से करना है। अभी स्पीकर को आराम से हटाना है। इसको ध्यान से करना है, नहीं तो थोड़ा डैमेज हो जाएगा था, ये कुछ भी नहीं हो सकता। अभी ये निकल गया है इसका स्पीकर। इसको रखेंगे साइड में। ये पूरी तरह रिमूव नहीं होगा, इसका वायर बहुत साइड तक जा रहा है। उसको अभी साइड में रख के ये फ्लेक्स को आराम से उठाना है। ये निकल गया है इसका फ्लेक्स, पुराना फ्लेक्स। और हम नया फ्लेक्स को फिटिंग करेंगे। कैसे फिटिंग करेंगे ये मैं दिखाऊंगी अभी। ये है फ्लेक्स, यहाँ पर अच्छे से बिठाना है। जो पुराना फ्लेक्स जिस तरह बैठ रहा था उसको उस टाइप से बिठाना है। ये मैं लगभग फिटिंग कर दिया और थोड़ा सा साइड में बाकी है। ये हो गया फिटिंग। इसको अच्छे से करना है, नहीं तो थोड़ा गलत हो जाएगा ना, ये काम नहीं करेगा। इसको अच्छे से सेम टाइप से पुराना जिस तरह लगा था यहाँ पर उसको भी फिटिंग करना है उस तरह। ये स्पीकर को आराम से बस बिठाना है उस तरफ। अभी एंटीना वायर को कनेक्ट करना है बोर्ड में। यहाँ पर पहले जैसे कनेक्ट करना है एंटीना वायर को। ये कनेक्ट हो गया। अभी काम है ये जो फ्लेक्स को कनेक्ट करना है सेम प्लेस में जो बोर्ड में कनेक्ट हो गया। अभी कनेक्ट होने के बाद ये जो है चार्जिंग पोर्ट के नीचे एक छोटा सा स्टील टाइप का टूल लगा हुआ है, उसको यूज करना है। उसका बाद जितने भी स्क्रू है सारे स्क्रू को टाइट करूँगी। पहले जैसे निकल थे उसको उस तरह टाइट करना है अच्छे से। टाइट होने के बाद
इसका चार्जिंग टेस्ट करेंगे। ये सिंपल प्रोसेस था। थोड़ा हाथ सेट होने के बाद ये अच्छे से आप चेंज कर सकते हो। थोड़ा क्रिटिकल है, एंड्रॉयड मोबाइल के साथ कंपेयर करेंगे तो थोड़ा वो इजी होता है। ये थोड़ा आईफोन थोड़ा हार्ड होता है। उसको अच्छे से देख के करने से ये बहुत आसान होता है। सारे स्क्रू को लगाने के बाद मैं इसको फाइनल फिटिंग करूँगी। इसको इसका प्लेस में बिठाना है। बिठा के 2 स्क्रू है उसको अच्छे से टाइट करना है। ये लगभग हो गया है हमारा कंप्लीट चार्जिंग पोर्ट चेंज। अभी ये जो 2 स्क्रू है उसको लगाने के बाद मैं फाइनल फिटिंग करूँगी डिस्प्ले को फिटिंग करने के बाद मैं दिखाऊँगी कैसे इसका चार्जिंग काम कर रहा है। इसको चेक करेंगे। अभी ये जो स्टील कवर था उसको अच्छे से टाइट करना है। इसका नीचे है जो चार्जिंग पोर्ट का फ्लेक्स और बैटरी का फ्लेक्स भी है, उसको अच्छे से फिटिंग करना है। ये हो गया कंप्लीट फिटिंग। अभी फाइनल डिस्प्ले को मैं प्लेस करूँगी। इसका प्लेस में तीनों फ्लेक्स को कनेक्ट करूँगी बोर्ड में, और क्या करूँगी उसका ऊपर साइड में 2 लॉक है उसको फंसा के नीचे तक प्रेस करूँगी। ये इस तरह प्रेस करना है। मैं जिस तरह प्रेस किया, ये मेरा टेक्निक बहुत इजी था। आप भी अच्छे से इस वीडियो को देखोगे तो आराम से इसको रिप्लेस कर सकते हो। ये 2 स्क्रू जो था उसको मैं टाइट करूँगी, उसका बाद इसका चार्जिंग टेस्ट करेंगे। ये हो गया, और एक स्क्रू लगाना है उसमें। ये 2 स्क्रू लगाने के बाद चार्जिंग टेस्ट अभी मैं चेक करके दिखाऊंगी आपको। ये मैं चेक कर रहा हूँ चार्जिंग टेस्ट हो रहा है कि नहीं। ये प्रॉपर वर्क कर रहा है इसका चार्जिंग। अभी इसको अच्छे से लगाएंगे और एक बार